कैसा है मैगी? हाँ? वंडरफुल न खाई वंडरफुल। अरे गोटा दही बरा 20 टका भी विश्वास कोटा देला ना आपण एक्स्ट्रा जा माने एक्स्ट्रा तो छाड़ो जा। हरिओम नमः शिवाय मुन्ना टाटा बाय बाय। हे हेलो नमस्ते केमिति अछंदे समस्ते आशा करी समस्ते बहुत भलरे थिबे। आउ एक फ्रेश ब्लॉग को आपण मानू करूची ढेर सारा स्वागत। पुरोहित लाइफस्टाइल आउ एक वीडियो को चलंतु करिवा स्टार्ट। तो आमे अछु बागदा बीच रो से प्रोग्राम रे आ फास्ट दिन सरी आइजी। नेक्स्ट दिन आज होची शुभ सकाळ 6टा बाची आमे दिजण गाधे गुड मॉर्निंग 6टा बाची आमे गाधे पादे की पूरा रेडी माने कूटा टिके टिके पड़ीची गाधे पादे की टिके मुंडर झाऊ फाऊ सब पड़े पूरा फ्रेश लगुचे ना हाँ बॉडी पूरा हल्का लगुच आ ठंडा लगुच मैंने ठंडा लगुच आम सब हाफ साइड रे आइजु मजा लगुच टिके मॉर्निंग वॉक करिया। प्लस आमर तो एटा गैलेक्सी नेचर कैंप देखिल काली सब लाइट फाइट सेटिंग एटी सब आउ 2-3टा भी नेचर कैंप अच्छी साइड बाय साइड एमाने प्राइवेट एरिया को कवर करके भलसे बनईकी गोटे कर बीचटा अच्छे बीच को लेकिन कर। चलो आम देखियो आम साइड वालार कौन अच्छी सेपटे जो नेचर कैंप गोटे अच्छी डिफरेंस कौन अच्छी आता भितर सेठी कौन कौन अच्छी एपटे जीवा से पटे एकाथरे देकी जीवा बीच बीच देकी पुणे एपटे बाहरिया। चलिए तो देखिले आंकर ये केमी सेटअप आंक सेटअप आम सेटअप टू टिके बेटर अच्छी आउे भल थीम दौरान जमी तुम देख टेंट गुड़ा छतु बटन छतु टाइप रो शेप रे बनई बाकी सब रेस्टोरेंट फेस्टोरेंट बेटर अच्छी जगह परिष्कार अच्छी हाँ आर गोटे एक्सट्रा कटेज टाइप रो अच्छी बड़ कटेजटा ना कि बड़ कटेजटा अच्छी आउ बाटे देकी तो ये जाऊँ झाऊ बण देकी आमर जमी झाऊ बण सेम जिनस आंकर सेम झाऊ बण देकी स्ट्रेट टू दी बीच। देख ये देखा सूर्य यही सूर्य उदयटा माने ये बढ़िया देखा झाऊ बण सूर्य उदय बीच आ क्या चाहिए सूर्यटा बढ़िया देखा गला बेलू धीरे धीरे माने लुचि लुचि देखला बढ़िया देखा पूरा लहरी बढ़िया साउंड तो रेडी माने ये कौन है देख चल रे ये कौन है देख सूर्य को देख प्रतिबिंबटा पड़ी कौड़िया सूर्य उदय धीरे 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 पानी फेरी जीव पछू हाँ एना पानी फेरी जीव पछू सूर्य उदय हेले पानी धीरे धीरे फेरी फेरी जीव पुणी सूर्य अस्त टाइम रे कमिंग बैक। तो आमे पहुँच जाइजु तांकर पूरा रोषेई शाला भितर आमे पीऊछु टे चा गरम गरम चा बुलिकी आइलु ठंडा पाग पूरा गरम गरम चा बिस्किट टे पीऊछु। प्लस भाईना को आमे कहलु कि आमको भोक लगुच मैगी टी आम पाखे अच्छे आम करूँ भाईना कहले गेट रेडी किसी असुविधा नहीं तो मैगी आण ये कड़े पानी बसुची ए देख ये पूरा मैगी ना चलो झील जड़े हेल्प कर मैगी कड़े गला
मैगी एटी रेडी ହେଇକି ଅଛନ୍ତି मैगी एटी पड़ियो मैगी खाइबा प्लस देखु तो एटी ब्रेड अंडा सब अच्छी ब्रेकफास्ट में रेडी होउची आ एटी सब चलछि आज आलू मटर हवार अछि रेडी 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 मैगी रेडी कौन कहूछ मैगी रेडी हैला सेतिले बाड़ा बुड़ी कर दबा कर देई छुआ पाई नहीं जिबा मैगी पूरा रेडी लंका बिलाती पत्तर पियाज पानी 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 मसला लुण सबू देकी मैगी रेडी थैंक यू एमाने बहुत हेल्प कले मैगी रेडी चलो जल्दी कैसा है मैगी हाँ मैगी वंडरफुल वंडरफुल न खाई कि वंडरफुल सुंगी देगी हां टेस्ट रूप माने स्मेल रू जना पड़ जोनी खाइबाटा कोळ्या फ्रॉम दुबई शेफ फ्रॉम दुबई हबीबी हबीबी मुन्ना चलू चलू हमें हमें एडी जिल्लू हमें चलू विदाय रजनी होला विदा दुखी आत्मा संग कथा कौन तुम मन दुख रे अछ मन दुख रे अछ हाँ भाई काल टू पुणी से प्रोफेशनल लाइफ स्टार्ट हो ना ना हेनी आउरी अछि हम पाखरे आ गोटे जगह बुली जीवा आउरी जगह बोल जीवा कोडी जीवा सस्पेंस ओके भाई ठीक है जी आ गोटे मला कुकुर भलिया होउची खाली देखो, देखो, ता देखो। तंट्रे किछ नाही ता तंत्रे ता तंट्रे जलजीरा पसी आइची तंत्री काम ता तंटी काम अब डॉक्टर तो ठीक है जी एठिकार शैला आज कार्यक्रम गैलेक्सी नेचर कैंप रे पहुँच जाए क्षीरचोरा गोपीनाथ मंदिर पाखे तो चलिक जा पड़ो गाड़ी पार्किंग रही जाए चलिक जा गलापर देखा कौन कौन अच्छी क्षीर नवा कौन क्षीरसागर ये काले क्षीरसागर प्रसिद्ध क्षीरसागर नवा नहीं जा क्षीरसागर एटा 25 टका 40 टका 70 टका भाई कौन नब भाई तुम 40 टका केतरा गोटे हाँ क्या क्या बोला 40 बोला 40 टा दरकार कौन गाँ लोक बांटियो ना गोटे पकेट रे चुपके नहीं आस क्या हाँ कौन गोटे पकेट रे आनछ क्या कौड़े नुचे दीच हाँ कौन कौन आनछु कौन आनछु ओ चूड़ी या कौन ओहो मूर्ति हनुमान ना ना हनुमान क्षीरचोरा बापा कौन एत भिड़ भाई दहीबरा जगह एत भिड़ बढ़िया दौरान ये देखा खाଇବା दहीबरा दहीबरा चारटा दहीबरा चारि नुह 5
ଆଉ ଭାଇ କେମିତି ଲାଗୁଛି? ମାନେ ଝାଲ ଟିକେ ଅଛି, ଦହିବରାଟା କଷ ହେଇଯିବେ, ସେଇଥିପାଇଁ ଭିଡ଼। ଆଉ ଏଇଟା ହେଉଛି ତ କଥା, ତମେ କ୍ୱାଲିଟି ମେଣ୍ଟେନ୍ କରିବ, ଲୋକ ଖାଲି ଭିଡ଼ ଦେବେ। ଖତରା ହେଇଛି ଦହିବରାଟା, ମଜା ଆସିଯାଉଛି ପୁରା, ଭଲ ଲାଗୁନି? ଚାଲ ଚାଲ ମାଡ଼ି ଚାଲ ଖାଇଦେବା। ଖିଆଖି ସଇଲା, ପେମେଣ୍ଟ ନେଲା। ଆରେ ଗୋଟା ଦହିବରା 20 ଟଙ୍କା ବି ବିଶ୍ୱାସ ହଉନି 20 ଟଙ୍କା 6ଟା ଦେଲା ନା। ଆପଣ ଏକ୍ସଟ୍ରା ଯାହା ଏକ୍ସଟ୍ରା ଯାହା ମାନେ ଏକ୍ସଟ୍ରା ତ ଛାଡ଼, ଯାହା ପରେ ତା 20 ଟଙ୍କା ଦହିବରା କେତେ ବଢ଼ିଆ କହିଲୁ। ମାନେ ଅଲଗା ପ୍ରକାର 20 ଟଙ୍କାରେ ସେ 6ଟା ବଡ଼ ବଡ଼। ଏତିକି କଟକରେ କେତେ ନେବ? 40। କଟକ ଛାଡ଼େ, ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ଯୋଉଠି ନର୍ମାଲ ରେଟ୍ 40-45 ନେଉଛନ୍ତି ଆଜିକାଲି, ବଡ଼ ବଡ଼ ଯଦି ବରା ଥିବ। ମାନେ ମିଶେଇ କେତେ? ସେତିକି 20 ଟଙ୍କା, ସବୁ ପ୍ଲେଟ୍ 20 ଟଙ୍କା ନେଲା, 7 ଜଣ 140 ଟଙ୍କା। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ, ମାନେ ବଢ଼ିଆ ଟେଷ୍ଟ। ଟେଷ୍ଟ ଯେମିତି ଟେଷ୍ଟ ବୋଲି ତ ଭିଡ଼ ଏତେ, କ୍ୱାଲିଟି ଦେବୁ ଭିଡ଼ ହବ। ଆଙ୍କର ଦେଖ ଭିଡ଼ ନାହିଁ। ହଉ ଆମେ ତ ଏବେ ଡାଇରେକ୍ଟ ବାହାରିଯିବା, ଆଉ କିଛି କାମ ନାହିଁ, ଡାଇରେକ୍ଟ ଟୁୱାର୍ଡସ୍ ହୋମ୍। ଏଥିସହିତ ବିଦାୟ ରଜନୀ ଚାଲିଛି ଆମ ପିଲାମାନଙ୍କର। ଏବେ ଆମକୁ ମୁନ୍ନା ଛାଡ଼ିକି ଚାଲିଯିବେ ଆମକୁ ବହୁତ କିଛି ଦିନ ପାଇଁ। ହରି ଓମ୍ ନମଃ ଶିବାୟ। ମୁନ୍ନା ଟାଟା ବାଏ ବାଏ। ମୁନ୍ନାଙ୍କର ସେଇ ଖଣ୍ଡି ଚାଲିକୁ ଆମେ ବହୁତ ମିସ୍ କରିବୁ। ଆଉ ଆମେ ବି ବାହାରି ଯାଇଛୁ ଆମ ଘର ଆଡ଼େ। ପିଟି ସାର୍ ବି ବହୁତ ଟେନସନ୍ ଅଛନ୍ତି। ଆଜି ସକାଳେ ସେ ଯାଇପାରିଲେନି ବୁଲିବାକୁ, ଗୋଟେ ଯାଇପାରିଲେନି କେବଳ ଏଇ ବାଳକ ଯୋଗୁଁ। ଏ ବାଳକ ଯୋଗୁଁ ପିଟି ସାର୍ ଆଜି ବୁଲିବାକୁ ଯାଇପାରିଲେନି। ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ବହୁତ ଦୁଃଖ କରିବାର କିଛି ନାହିଁ। ଏଥିରେ ଦୁଃଖ ମର୍ମାହିତ ଅବସ୍ଥାରେ ଅଛନ୍ତି। ପିଟି ସାର୍ ମର୍ମାହତ, ତାଙ୍କ ହୃଦୟ ଚିରି ହେଇଗଲା। ଆମେ ଫେରି ସିଲେଇ କରିଦେଲୁ, ଆଉ ଏଇନା ରିଟର୍ନ କରୁଛୁ। ଆଉ ଟ୍ରିପ୍ଟା ଏଠି ଖତମ ହୋଇଯାଇଛି। ଆଉ କ'ଣ କହୁଛୁ? ଠାକୁରଙ୍କ ଦୟାରୁ ଆମେ ଭଲରେ ଯାଇକି କଷ୍ଟରେ ଫେରିଲୁ। କେମିତି ଲାଗିଲା ଟ୍ରିପ୍ଟା? କେମିତି ଲାଗିଲା? ଅନୁଭୂତି ନେଇକି ମଧ୍ୟ ଫେରିଲେ। ବର୍ଷକୁ ଅପେକ୍ଷା ନୂଆ ଅନୁଭୂତି। କିନ୍ତୁ ଆମେ ପୂର୍ବଥର ଯେଉଁ ଯାଇଥିଲୁ ଅନୁଗୁଳ ସାତକୋଶିଆ, ତାଠୁ ଆମକୁ ଟିକେ କମ୍ ସାଟିସ୍ଫ୍ୟାକ୍ସନ୍ ମିଳିଛି। ବହୁତ କମ୍ ସାଟିସ୍ଫ୍ୟାକ୍ସନ୍ ମିଳିଛି। ସେଠି ଆମକୁ ବହୁତ ଅଧିକା ଫ୍ୟାସିଲିଟି ମିଳୁଥିଲା, ଆଉ ଏଠି ମିଳିପାରି ନାହିଁ। ଆମେ ଅଲରେଡ଼ି ତମେ ବି ଓହ୍ଲେଇବ। ହଉ, ପିଟି ସାର୍ ବି ଅଲବିଦା କହିବାକୁ ଯାଉଛନ୍ତି। ତ ଏଇଆ ହେଉଛି କଥା। ସମସ୍ତେ ଏବେ ଚାଲିଲୁ। ଆମେ ତାଙ୍କ ରିଭ୍ୟୁରେ ବି ପକେଇ ଦେଇଛୁ ଭାଇନାଙ୍କ ଦ୍ୱାରା। ଭାଇନା ତାଙ୍କୁ ବହୁତ ମାନେ ଖରାପ କରିକି ପକେଇ ଦେଇଛନ୍ତି। ଠିକ୍ ଅଛି, ଡିଜର ଚିକ୍ ଚିକ୍ ନାର ସିଓ। ସିଏ ଯିବ ଅନୁଗୁଳ ନା, ସେ ବା ଅନୁଗୁଳରେ ପିଟି, ସେ ଅନୁଗୁଳ ରିଟର୍ନ କରିବ। ହଉ, ଆମର ବି ଆସିଲା, ଆମେ ସବୁ ଏଇନା ଓହ୍ଲେଇବୁ। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଏ ଭିଡ଼ିଓଟାକୁ ପୁରା ଦେଖି ନଥିବାରୁ। ଦେଖିନ ଭଲସେ ଆଉ ଥରେ ଦେଖ, ଯେଉଁ ଜାଗା ଛାଡ଼ିଛ। ବହୁତ ଜାଗାରେ ବିପ୍ ହେଇଛି, ବିପ୍ର ମାନେ ହେଉଛି ଇଏ ନିଜେ। ଆଉ ତ ଏଇଠି ରଖୁଛି ଭିଡ଼ିଓକୁ, ପୁଣି ଦେଖା ହେବା ଗୋଟେ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓରେ, ନୂଆ ଲୋକେସନରେ। ଗୁଡ୍ ବାଏ।